हेलो मिस्टर परवीन जी, आपके स्वीट हार्ट का कॉल आया, कृपया फ़ोन उठा लीजिए। मिस्टर परवीन बाबू प्लीज पिक अप द कॉल। आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए परवीन जी। अगर आपके पास 1 मिनट का समय हो तो प्लीज़ फ़ोन उठाइए वरना ये फ़ोन कट जाएगा। मिस्टर परवीन बाबू प्लीज पिक अप द कॉल। आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए परवीन जी, कृपया 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए ना।